मीशो का ये प्रोडक्ट जो कि आपको किचन में बहुत हेल्प करने वाला है, इसकी अनबॉक्सिंग आप देख रहे हैं। ये बहुत ही कम रुपए का है, शायद 100 रुपए के अराउंड ये एप्रिन आने वाला है। आपके सामने कलर बहुत अच्छे से डिफरेंट डिफरेंट कलर आपको मिल जाएंगे। एंड ये है सिर्फ और सिर्फ 100 रुपए का। आपको मेरी लिंक से परचेस करना है तो आपको इससे भी कम में पड़ जाएगा, क्योंकि एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा मेरी लिंक से। सो लिंक के लिए मुझे कमेंट कर देना। एंड येस, आप इसकी अनबॉक्सिंग देख रहे हैं, मुझे बहुत प्यारा लगा। एंड लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। एंड देखिए आप, मैं इसको डेमो दिखा रही हूँ आपके सामने, पानी डाल के दिखा रही हूँ। एंड ये बिल्कुल वाटर प्रूफ है गाइस, आपके कपड़े बिल्कुल बिगड़ने वाले नहीं हैं। पेट की यहाँ से या फिर आगे चेस्ट की यहाँ से। सो आप बिल्कुल नई ड्रेस पहन के भी इस एप्रिन के साथ में काम कर सकते हैं। बाय।